इसके आज फर्स्ट सेक्शन करेंगे। आज फर्स्ट सेटिंग करेंगे। और थोड़ा इनका जो है ह्यूमरस बोन जो है वो भी टेल्ड हो चुका है, डिसलोकेट है, जैसा कि अपन देख सकते हैं इसमें। हाँ, डिसलोकेट है। हाँ, क्या प्रॉब्लम है आपको? कमर में पेन हो रहा है क्या? कितना टाइम होगा गिर के आप? 7-8 महीने हो गए। डॉर्सल का कर्वेंचर है इसमें, कर्व बढ़ चुका है और लंबर थोड़ा टेल्ड है।